वालेकुम स्टूडेंट्स बच्चों वास्तव मैं खुश आमद आप देख रहे हैं वीडियो कानपुर चैनल और आजकल एक मसला आ रहा है स्टूडेंट्स ने जब डेट शीट बनाई थी तो उसमें उनके सारे पेपर थे लेकिन फिर जब उन्होंने फ्रेश प्रिंट निकाला तो उसमें से बहुत सारे कुछ के तो बहुत सारे वो और, और किसी का एक आधा पेपर गायब था तो पेपर गायब क्यों हुआ है उसकी क्या वजह इसको देख लेते हैं और उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा यूट्यूब के ऊपर अगर आप सर्च करना चाहें तो सिंपली वी खानपुर लिख के आप सर्च करेंगे तो हमारा चैनल आपके सामने आ जाएगा और इसके ऊपर आपको हर तरह की अपडेट्स मिलती रहेगी सब्सक्राइब के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि इस तरह की वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें सबसे पहले देख लेते हैं कि क्या लेक्चर ना देखने की वजह से आपका पेपर गायब हुआ है या कोई और वजह है तो कुछ चीज़ें ऐसी थी जो मैंने आपके साथ पिछली वीडियो में शेयर कर दी थी और आपने देख भी ली होंगी लेकिन अब इस हवाले से जो आपकी पेपर्स गायब हुए हैं उसके ऊपर बात कर लेते हैं तो सबसे पहले मैं आपको कैला मैस दिखाता हूं और यहाँ पे हम देखते हैं कि इस एक सब्जेक्ट है इंग्लिश 512 और क्विज़ है उसका उसमें क्विज़ में टोटल जो क्विज़ थे हमारे चार उसमें से एक मिस है अगर हम इसकी परसेंटेज निकालें तो हमारा जो 75 परसेंट का थाना पोर्शन वो कंप्लीट है यानी एक तो दूसरी ये चीज़ ये थी कि आपका सारी एक्टिविटीज़ में स्पेशली जो आपकी मिड टर्म एक्टिविटीज़ हैं असाइनमेंट कोई यानी असाइनमेंट जी डी बी क्विज और साथ में आपका जो मेड टर्म का रिजल्ट था वो सारा मिला के आपका बीस परसेंट हो जाना चाहिए था अगर नहीं हुआ किसी का इस वजह से वो पेपर जब उन्होंने फ्रेश प्रिंट निकाला तो सिस्टम से वो गायब हो चुके थे अब इसका क्या सबूत है इसका सबूत एक ये चीज़ है और एक इससे उसकी तरफ जाने से पहले मैं आपको एक एल एम एस और दिखा देता हूँ यहाँ पे एक एल एम एस है और यहाँ पे एक जो सी एस टू जीरो वन है ये स्टूडेंट के जो डेट शीट है वहाँ से गायब है हम चेक करते हैं कि इन्होंने लेक्चर और सारे व्यू किए और उसके बाद जो असाइनमेंट्स थी देखते हैं क्या पूरी की क्या असाइनमेंट्स कोई नंबर नहीं लिया सारी एक्सपायर उसके बाद अगर हम जी डी भी देखें उसकी तो वो भी नहीं सबमिट की और उसके बाद अगर हम क्विज़ देखें तो सारे के सारे कोई चार के चार कोई सबमिट ही नहीं किए तो इसका मतलब है कि ये स्टूडेंट्स अगर मिड में नंबर ले भी लें फर्ज करें हम मिड ग्रेड बुक चेक कर लेते हैं और सी एस टू जीरो वन में देख लें अठतीस में से तेरह परसेंट नंबर है तो परसेंटेज तो छत्तीस परसेंट बन रही है लेकिन ओवरऑल जो परसेंटेज है वो इनकी ट्वेंटी परसेंट नहीं हो पाई और इस वजह से फॉर एग्ज़ाम्पल मैं आपको बता रहा हूँ आप भी इसी तरीके से चेक कर सकते हैं वो पेपर ऑटोमेटिकली सिस्टमेटिक तरीके से रिमूव हो गया अब इसका सबूत मैं आपको दिखाता हूं यहां पे देखिए देर स्टूडेंट्स टू पेयर इन द एंड सेमेस्टर एग्जामिनेशन एंड सेमेस्टर का मतलब है फाइनल टर्म आपका जो एग्जाम है यू मस्ट पार्टिसिपेट इन द सेमेस्टर वर्क एंड अटेन एट लीस्ट ट्वेंटी परसेंट मार्क्स सेमेस्टर वर्क इज द फॉलोइंग अब सेमेस्टर वर्क में वो कहते हैं कि एक तो आपने पार्टिसिपेट हर चीज़ में करना है और दूसरा उसमें से कम से कम आपके 20 परसेंट नंबर होने चाहिए और वो क्या चीजें हैं एक तो क्वीज़ हैं बोर्ड डी बीज और असाइनमेंट्स प्रेजेंटेशन जो भी होगा और उसके बाद टर्म टर्म पेपर्स या प्रोजेक्ट्स पेपर आपके टर्म पेपर हो, हो सकते हैं या उसमें कोई प्रेजेंटेशन हो सकती है कुछ और हो सकता है असाइनमेंट्स हो ये थी। ठीक है और साथ में दूसरी चीज़ ये है कि फाइनल जो मिड का एग्जाम है वो दोनों को मिला के एक तो असाइनमेंट क्विज़ जी सारी चीजें और मिड टर्म इन दोनों में मिला के आपके ट्वेंटी परसेंट नंबर हो जाने चाहिए यही ट्वेंटी परसेंट रूल है जो मैंने दो महीने पहले एक वीडियो आपके साथ शेयर की थी तो अगर आपने देखी होगी तो आपको शायद आइडिया हो चुका होगा अब सेकेंड नोट क्या है इफ़ यू फेल टू पार्टिसिपेट आर अपटेन एटलीस्ट ट्वेंटी परसेंट मार्क्स इन दिस सेमेस्टर वर्क कलेक्टिवली मतलब सब चीज़ों का मिला के अगर आप ट्वेंटी परसेंट नंबर नहीं ले पाते ट so, करने कैसे करना है बेसिसमेंट पब्लिश इन दर्स वेबसाइट ऑफ एवरी कोर्स एल एम एस जो असमेंट है हर सब्जेक्ट की अब मैं वो आपको दिखा देता हूँ फर्ज करें सी एस सी एस टू जीरो वन की असमेंट स्कीम है और कैलकुलेट आप करना चाहते हैं तो फिर उसको हम क्लिक करेंगे और असेसमेंट स्कीम जो है वो यहाँ पे जैसे बताई गई थी वो दी हुई है हर सब्जेक्ट के आ, बिल्कुल यहाँ पे जो इंफॉर्मेशन है सब्जेक्ट की उसमें और यहाँ पे देखें तो आप इस हिसाब से इस पोर्शन में से जितने भी नंबर आपने लिए हैं जारा यहाँ पर एग्ज़ैम्पल जो हम दे रहे हैं सी एस वन ज़ीरो वन सब्जेक्ट की तो उन्होंने ये वाले जो थे फाइव टेन और फाइव यानी ये बीस परसेंट तो बिल्कुल ज़ीरो हैं इसमें से कुछ भी नहीं लिया और बाकी जितने नंबर लेने थे वो ये जो मिट में, में उसका टोटल बीस परसेंट ऐड होना था ये सारे जब बीस परसेंट नंबर निकालेंगे और सारी एक्टिविटीज़ को काउंट करेंगे तो ओवरऑल बीस परसेंट बनना चाहिए था जो नहीं बना ज़ाहिर है क्योंकि ना असाइनमेंट की ना कोई किया ना उसकी कोई जी की तो इस वजह से जो पेपर था वो गायब हो गया और वजह आपको बता चुके हैं कि क्या वजह थी और वो वजह ये थी जो 20% परसेंट रूल है इसको आप अच्छे तरीके से पढ़ लें और ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जो ये चीज़ें मिस कर देते हैं या सोचते हैं कि चलें कोई बात नहीं आप ये वाले जो चीज़ें हैं हम अगर असाइनमेंट कोई मिस हो रहे हैं तो मिड टर्म अच्छा कर लेंगे तो हमारा काम बन जाएगा तो ऐसा नहीं होगा आपको सारी की सारी एक्टिविटीज़ करनी है और उनको कंप्लीट करना है तभी आपका जो काम है वो हो पाएगा यहाँ पे हमें एक और देख लेते हैं यहाँ पे देखें तो असाइनमेंट डन है चाहे थोड़े नंबर हैं लेकिन वो काम आते हैं इस तरह जी को देखें तो ढाई नंबर हैं यानी फिफ्टी परसेंट हैं ये काम आ रहे हैं उस तरह यहाँ पे देखें तो आठ आठ नौ सात मैं कोई एग्जांपल दे रहा हूँ कि आपने नंबर थोड़े भी आ जाएं लेकिन आपकी एक्टिविटीज़ कंप्लीट होनी चाहिए एक और सब्जेक्ट को देख लेते हैं या असाइनमेंट में चौदह हैं और उसके बाद जी में तीन शरीय पचहत्तर हैं कोईज़ में इस तरह देख लेते हैं तो ऐसे भी हो सकता है कि आपके काम नंबर आ जाए लेकिन एक्टिविटीज़ काउंट होती हैं एक एक नंबर आपका काउंट होता है तो इसलिए ये वजह कि डेट शीट से पेपर क्यों गायब हुए हैं वही ट्वेंटी परसेंट रूल है कि आपने तमाम एक्टिविटीज़ से कलेक्टिवली मिला के बीस नंबर लेने थे अगर नहीं हो रहे तो फिर आपकी वो डेट शीट से गायब है अब उसका हल क्या है हल ये है कि अगले पे सेमेस्टर में वो पेपर आपका दोबारा से रिपीट होगा और जो पेपर आपके डेट शीट में आ चुके हैं वो आप पेपर दें और जो नहीं आए वो अगले सेमेस्टर में आप रिपीट होंगे और इस गलती का जो आपने इस सेमेस्टर में की है वो अगली बार नहीं दुराएंगे होपफुली तो मिलते हैं अगली वीडियो में आप ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफि